ये कहानी है एक पालतू कुत्ते की जिसके अंदर बड़ा गुरूर था। इसे लगता था कि वो तमाम कुत्तों से बेहतर कुत्ता है। फिर एक दिन उसके पास चंद गली के कुत्ते आए। चलो जाओ इधर से। इधर क्यों आए हो गवार कुत्तो? हमने सोचा तुमसे दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं। मोहल्ले में नए आए हो। पहले आईने में अपनी सूरत तो देख लो, जाहिलो। उदास होकर गली के कुत्ते चले गए। मुझसे दोस्ती करने आई थी, बेवकूफ कहीं के। हिलना मत वरना मैं तुझे गोली मार दूंगा। इस घर को लूटने आया हूं मैं। इन गली के कुत्तों ने ये साबित कर दिया कि ये मुझसे कहीं ज़्यादा बेहतर है। इन्होंने मेरी जान बचाई और मेरे घर वालों की भी जान बचाई। इस तरह इस मगरूर कुत्ते ने गली के कुत्ते से माफ़ी मांग ली और फिर दोस्ती कर ली। बड़े भाई मुझे माफ़ कर दो यार, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई तुम लोगों को समझने में।